हाय फ्रेंड्स, MK इलेक्ट्रॉनिक्स में आपका स्वागत है। मैं काजल और आप देख सकते हो मेरे पास एक डीटोन कंपनी का बहुत पुराना एम्पलीफायर आया है, जो कि इसमें लाइन तो मिल रहा है लेकिन साउंड थोड़ा धीमी आ रहा है और फटा हुआ मिल रहा है। तो इसको मैंने खोल दिया, आप देख सकते हो। वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो इसलिए। और एम्पलीफायर का मालिक ने मेरे को बताया कि इसमें से धुआं निकल गया, तो मैंने खोल के लेके आया। आप देख सकते हो यहाँ पे एक रजिस्टर जल गया है, मेरे को दिखाई दे रहा है, आपको भी देखना चाहिए। आप देख सकते हो यहाँ पे जो कि एक रजिस्टर जल गया है और इसमें दो ट्रांजिस्टर लगा हुआ है, नया वाला किसी ने नया लगा दिया है। तो कोई बात नहीं, सब कुछ ओके देख रहा है अभी ऊपर से। तो इसमें वायर उतना छेड़छाड़ हुआ नहीं है, तो देखेंगे। पहले वोल्टेज को चेक करते हैं। आप देख सकते हो मीटर मैंने लगा दिया है, मीटर को सेट कर दिया। अभी देख सकते हो मैंने वोल्टेज को चेक करते हैं। आप देख सकते हो 0.58 ड्राइव वोल्ट इस साइड का, और दूसरी साइड का आपको ट्रांजिस्टर में चेक कराता हूँ। यहाँ पे देख सकते हो आप 34 वोल्ट आ रहा है, जो कि पावर सप्लाई वोल्टेज जो होता है वो वाला। सॉरी, मीटर से तार वायर हटा देता हूँ पहले। और आउटपुट में देख सकते हो 0 वोल्ट आ रहा है, लेकिन जो 34 वोल्ट पहले आ रहा था वो नहीं आना चाहिए था, उसमें 1 वोल्ट होना चाहिए। देखो दूसरी ट्रांजिस्टर में देखो 1 वोल्ट आ गया, लेकिन इसमें देख सकते हो 34 वोल्ट आया। और मिडिल पिन में देखो 34 वोल्ट आया, जो कि ये ट्रांजिस्टर मेरे को शॉर्ट लग रहा है। दोनों टांग एक साथ हो गया, शॉर्ट हो गया। लेकिन उस साइड में आपको दिखाता हूँ, दूसरा वाला में यह देख सकते हो 1 वोल्ट आ गया इसमें, 1.18। और आउटपुट में देख सकते हो आप 5.7, मतलब उसका हाफ होना चाहिए। लेकिन इसमें देख सकते हो 34 वोल्ट आ रहा है, लेकिन इसमें आउटपुट में कुछ भी नहीं है, 0, क्योंकि ये शॉर्ट हो गया ट्रांजिस्टर, इसलिए ऐसा हो रहा है। तो अभी इसको देखते हैं, पूरा पहले क्लीन कर लेते हैं। इसमें बहुत डस्ट है, आप देख सकते हो, धूल मिट्टी भी है। क्लीन कर लेते हैं इसको। तो आप देख सकते हो मैंने क्लीन कर लेता हूँ पहले। और दोस्तों, मेरा हिंदी उतना भी अच्छी नहीं है, आप देख सकते हो। अगर कोई गलती हो जाए तो मेरे को माफ़ कर देना। तो अभी मैं 2 ट्रांजिस्टर को खोल लेता हूँ और ये रजिस्टर को रिप्लेस कर लेते हैं पहले, उसके बाद देखेंगे और कोई फॉल्ट है क्या। ये देख लो मैं खोल लिया और इसमें C2073 लगा हुआ है। तो मैंने 2 नया ट्रांजिस्टर ले लिया। आप देख सकते हो UTC कंपनी का 3055 लगा देते हैं पहले, उसके बाद रजिस्टर को लगा देते हैं। ये जो UTC का 3055 है, ये ओरिजिनल क्वालिटी में ले लिया मैं, क्योंकि अभी वो जो इसमें 4007 भी लगता है, 4007, लेकिन वो आउजा कंपनी में लगता है, उसमें ओरिजिनल नहीं मिलता है। अभी मार्केट में जो भी जाओ वो डुप्लीकेट ही मिलता है, और वो ट्रांजिस्टर भी कॉस्टली आता है थोड़ा, तो इसीलिए मार्केट में नहीं मिल नहीं पाता। इसीलिए मैं UTC कंपनी का लाया, और ये भी अच्छे से काम करता है, क्योंकि मैं खुद दूसरा एम्पलीफायर में लगाया, तो अभी कोई ख़राब रिज़ल्ट तो नहीं आ रहा है। तो अभी देखेंगे इसमें इसके लगा के और कोई फॉल्ट होगा क्या। तो लगा लेते हैं पहले नट को, और इसमें हीट सिंक पेस्ट देना ज़रूरी है। हीट सिंक पेस्ट देके लगाना होगा। आप देख सकते हो मैंने हीट सिंक पेस्ट भी लगा दिया था। ये जो ट्रांजिस्टर है उसके नीचे हीट सिंक पेस्ट लगाना होगा। ठीक है, मैंने लगा दिया, आप देख सकते हो लगाना कंप्लीट कर दिया मैंने। ज़्यादा वीडियो लंबी ना हो इसलिए मैंने लगा के आपको दिखा दिया।
और जो रजिस्टर है अभी इसको भी चेंज करेंगे, चेंज करके आपको दिखाता हूँ। और इसमें 32 ओम्स का रजिस्टर होता है हाफ वाट में। जो रजिस्टर जल गया है वो रजिस्टर का नंबर है। और यह पूरा आउजा मॉडल है। आउजा कंपनी का तो नहीं है लेकिन मॉडल आउजा का तरह ही है, सेम सिस्टम। आप साउंड देख सकते हो, लेवल लाइट भी ग्लो हो रहा है अच्छे से। लेकिन इसमें आपको साउंड नहीं सुना सकता हूँ क्योंकि कॉपीराइट आ जाता है, इसलिए मैं माइक का साउंड आपको सुनाऊंगा। माइक से मैं बात करता हूँ, आप सुन सकते हो। थैंक यू दोस्तों मेरे वीडियो देखने के लिए। और आप देख सकते हो 2 ट्रांजिस्टर और 1 रजिस्टर के लिए यह एम्पलीफायर ऐसा कर रहा था। ऐसी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, लाइक शेयर कमेंट कर देना। थैंक यू दोस्तों।